कितना भी पछतावा कर लो, बीता हुआ कल वापस नहीं आता। और कितनी भी फिक्र कर लो, आने वाला कल तुम्हारे हिसाब से नहीं चलता। फिर भी हम अपनी जिंदगी का सबसे कीमती वक्त या तो गुजरे हुए पलों को सोचने में बर्बाद कर देते हैं, या उन बातों की चिंता में जो अभी हुई ही नहीं। सच तो ये है, कल एक याद है और कल एक उम्मीद, लेकिन आज ही हकीकत। आज ही वो दिन है जहां तुम कुछ बदल सकते हो, कुछ सीख सकते हो और अपने सपनों के एक कदम और करीब जा सकते हो। इसलिए ना बीते हुए कल का बोझ उठाओ, ना आने वाले कल का डर।